एक सूखी नदी की तलहटी में एक नन्हा सा आम का बीज हवा से उड़कर आ गिरा। चारों ओर बंजर जमीन और रेत ही रेत थे। एक तोता रोज नदी के बीच बची हुई थोड़ा सा पानी घड़े में भरकर उस जगह पर डालने लगा। धीरे धीरे बीज अंकुरित हुआ और सालों में वहाँ एक आम का मजबूत पेड़ बन गया। वहाँ बहुत सारे रंग बिरंगे पंछी लौट आए और नदी फिर से हरा भरा दिखने लगा। तोता रोज उसके पास बैठकर आराम करती, लेकिन एक दिन बिजली कहर कर पेड़ को गिरा दिया। तोता ने जब टूटा हुआ पौधा देखा तो बहुत उदास हो गई। कुछ समय बाद वही नया आम का पौधा उगाया। तोता खुशी के मारे रोने लगी। तोता फिर भी रो रहा है क्योंकि आप लोगों ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है।